चलो स्टेप अप करो। वेरी गुड। स्टेप डाउन। अगेन वंस मोर स्टेप अप। अभी ये सीख गया, एक 8 दिन में सीख चुका। स्टेप स्टेप अगेन वंस मोर स्टेप अप। स्टेप अप, थोड़ा सा उसके पैरों को थोड़ा टच कर लिया तो बस आ जाता। स्टेप अप। चलो लैडर के जैसे चढ़ो चढ़ो। हम्म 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 स्टेप अप, जल्दी जल्दी करना। गुड बॉय मेरा गानिया बेटा। स्टेप अप स्टेप अप। स्टेप अप स्टेप अप स्टेप अप। अभी भी सीख रहा ना, थोड़ा उसको टच करते जाना तो वो आ जाएगा। स्टेप अप। ये जो फिंगर को होल्ड के लिए पकड़ रहा, वो कतर रहा नहीं। देखिए अभी इसको फिक्र ये है कि मेरे हाथ पे से चढ़ते हुआ खांधे पे चले जाने की फिक्र में है ये। यार देखो, मैं देखो, गानिया बेटू, गानिया बेटू।